جب مجھے معلوم ہوا کہ احمد ندیم قاسمی صاحب کی کہانیوں کو ڈرامے کی صورت دی جا رہی ہے تو مجھے بہت خوشی ہوئی کہ پی ٹی وی کمرشلزم سے ہٹ کے پہلی دفعہ کہانیوں کی تلاش میں مجھے نظر آیا، اور میرے لیے یہ بات بڑی باعث اعزاز تھی کہ میں ایک کہانی کو ڈرامے کی صورت دوں، لہذا میں نے ست بھرائی کا انتخاب کیا، وہ اس لیے کہ وہ مجھے نیچر سے بہت قریب کہانی نظر آئی، اور اسے کرتے ہوئے بھی مجھے بہت فخر، اور اس کو کر لینے کے بعد مجھے بہت مسرت ہوئی، جیسے کوئی اپنی تخلیق کمپلیٹ کرتا ہے۔ چاچی علیما نے پوچھا کوئی خیر خبر؟ خیر خبر ہوگی تو میں تمہارا دروازہ پھاڑ کے تمہیں بتا دوں گا۔ سن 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 دارا، ان بچوں کو بھی ساتھ لایا۔ بے وقوفا سن میری بات، چاچی علیما نے تمہارے لیے ہریسا بنایا ہے۔ ہاں ہریسا بھی اور کڑاہ بھی۔ ابا میں کڑاہ کھاؤں گا۔ کڑاہ کھائے گا نا میرا بیٹا، تو جاؤ ادارہ کے ساتھ۔ میں بیبے کے ساتھ جاؤں گا۔ جا ابھی اور جا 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 شام جا میرے بچے جا شام شام شام۔ سنو، بیڑے میں سے پیر باہر نکالا تو پیر پھندوں گا وہیں۔ آپ اللہ نے تیری سن لی، تیر آنی آئی ہے۔ سچ؟ جھوٹ بولوں تو میرا جنازہ نکلے۔ دیکھ آپا، تو نے چار مرتبہ جھوٹ بولا کہ چار بیٹیاں ہوئی ہیں، تو اس گھر سے چار بیٹوں کے جنازے نکلے ہیں۔ چار بیٹوں کے جنازے نکلے، زندہ وہی ہیں جن کا تو نے سچ بولا تھا۔ تو یقین کر لے دلہا، تیری مراد پوری ہوگی۔ اور ابا تو تو خوشی دے بندے کی طرح ہی کھڑ دیتا۔ وہ اپا میرا جی کرتا میں تو جو شاہ دوں۔ وہ دیکھ وہ دیکھ کیا، میں تیرا بھائی تو میری بہن، وہ دیکھ جی دیکھے ساری دنیا دیکھے۔ دلہا مبارک ہو۔ خیر مبارک۔ بات سن، ایک جارجٹ کا جوڑا اور 501 روپیہ لوں گی۔ ایک ہفتہ ہو گیا مجھے جیلم سے آئے ہوئے یہ شگن پورا کرنے کے لیے۔ اوئے آپا، ایک میں مربع تیرے نام لگا دوں گا، سات پائیوں کے بعد کہہ رہی۔ اچھا عقل کو ہاتھ مار، بازار جا اور سودا لا۔ وہ سودا تو آ جائے گا، اس کا نام کیا رکھے؟ ٹھہر آپ ٹھہر جا۔ یہ میرے نام تھا ذہن میں، جیون جو بھی دفعہ۔ یہ کوئی نام گیا؟ چلنا تو کوئی نہیں، اور نہ لب لیتے نا، آ گئی یہ نام بڑے۔ آپا ہے نا؟ ہاں سات پرائی۔ کیا وہ سات بھائیوں کے بعد جو آئی ہے تو سات پرائی؟ سات پرائی، ہاں وہ ہو گیا فیصلہ، سات پرائی۔ سات پرائی سات پرائی سات پرائی۔ اچھا سن تو صحیح، کیا ہے کیسی؟ اللہ جانتا ہے، روتی ہے تو دیوا جل اٹھتا ہے، چند کا ٹوٹا ہے ٹوٹا۔ سچ؟ بات سن، پلکیں ہیں چپا چپا اور آنکھیں ہیر سیال، اور شکل اللہ شکل میرے پر گئی ہوگی۔ تیرے پر نہیں گئی۔
ते फिर इन्हें कहाँ पे होगी? हाँ माँ हाँ, सारी की सारी मुझ पे गई है। तुझ पे? हाँ। ते फिर डैनी होगी क्या? क्या? लो, ये लो। अच्छा जी। हाँ ये भी लो, मोबाइल लेना। हाँ पहले ही की तरह खानी जी। कैसे भला? पहली जी निर्णय के लिए, दूसरी दोपहर को रोटी टुकड़ खाने से पहले जी, और तीसरी बस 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 परहेज याद है? हाँ जी हकीम साहब, खट्टा जी, तेल, मिर्च और जी वो तुम्बाकू पे हाथ हौला रखना है कि बस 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 तुम भले चंगे हो जाओगे अगली जो मैं रात तक इंशाल्लाह। बहुत मेहरबानी है साहब। ओ बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम हकीम साहब। वही वालेकुम अस्सलाम। आओ अब्दुल्ला। भाई ये क्या है? हकीम साहब ये आपका हिस्सा है खास में खास। लेकिन इतना बहुत सा? और जी बहुत कुछ हो रहे हैं, मुँह मिठा करे। ला भाई ला, ला छोड़ो। भाई अब्दुल्ला बेटी मुबारक हो। लो आप, बहुत खुशी हुई है तुझे? बड़ा अरमान था जी इस रहमत का। वाकई वाकई बहुत खुश होता। भाई अब्दुल्ला सजदों में गिड़गड़ा कर औलाद की दुआएं मांगने वालों को उतनी खुशी नहीं होती औलाद के मिलने पर जितनी तुम लड़की पे बना रहे हो। हो जी हकीम साहब, इसके बगैर ना घर मुकम्मल होता है ना खानदान। और मुझे तो हकीम साहब ऐसा लगता है कि जैसे इससे पहले मैं रोगी सा था। लेकिन है बड़ी भगवान, इधर पैदा हुई उधर दो भैंसों ने कटियां दे दी। फुल के बारिश भी हुई जनाब उस दिन। हकीम साहब वो बागों का ठेका जो है ना वो भी दूने डामो उठा जी। और हकीम जी इतनी बारिश हुई है रिस्क की मेरे घर में, आपको बता नहीं सकता। भाई देखो अब्दुल्ला, जिसने दुनिया में भेजा है वो अन्न पानी तो देगा ना। हकीम साहब मेरा तो जी चाहता है जी ये दुनिया जो है ना इसको उठा के घुमा सा दूं जी। बेटी भी रब ने क्या शाय बनाई है। भाई अल्लाह जिंदगी दे, अल्लाह सेहत दे। अब्दुल्ला मैं देखने आऊंगा उसे। बिस्मिल्लाह जी, जम जम आओ, आपका अपना घर है, मैंने और भी जाके जरा है। जिंदा है काका। चल भाई चल शाम। चल भाई मियां जरा जल्दी हाथ चला। अब हुई ना बात। अच्छा अब हुई ना बात, बात तो अब होगी जनाब अली। लबिला लबिला देख तो सही कितनी प्याली लग रही है, कंगी तो करवा ले। सत्के जाऊं सत्के जाऊं मैं अपनी दी के, देख तो सही। अच्छा अली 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 लगा रही क्या बात, देख तो देख शहजादी लग रही। और क्यों ना लगे, सात का ऐसा ही ऐसा होता है, सात महीने सात दिन सात साल है ते अपना सात सुरा आला। सात सुरा तो जनाब भी अली सात रंगा खुश। अच्छा तो सात रंगिया चूड़ी। इसी बात से मैं डरती हूँ, नजर नहीं ठहर। ओए सतही खाना पागल हो गई कि नजर नहीं ठहरती। बस बाबला क्यों बस। ओए ये कौन हो गया?
मासी। हाँ जी। मैं सत बहराई का अपने घर ले जाऊँ खेलने के लिए। ले घर ले जाऊँ खेलने के लिए, ले जा पुत्र, पर एक बात बता। क्या? ये तेरा दंद चूहा ले गया। नहीं, इस वक्त नहीं जाएगी सत पर आई, ठीक है? कल खेलना उसके साथ, जा चल कार चली जा। ओए ओए आराम से, देखो ये लड़की किस तरह की शरारती लड़की। मैं इसको अपना मेले पे ले जाऊं? ले मेले पे ले जाऊं, मैं जान नहीं देती हूँ इसको। क्यों? ले क्यों क्या, इतने बहुत सारे लोग होते हैं, अल्लाह ना करे नजर लग जाए मेरी बच्ची को तो फिर। ओए ने खातून, थोड़ा घुमा के ले आऊंगा। नहीं तू अपने बेटों को लेके जा। ओए वो स्कूल ना गए होते तो मैं उनको भी ले जाता। अच्छा ठहर जा, इसको बाग तक लेके आ। ठीक है ले जा, पर जरा ध्यान से किसी भारी जगह पे ना चली जाए। ओए नेक बख्ते नेक खतूने, जमीन पे उतारूंगा तो जाएगी ना। मैं तो कहता तू भी साथ चला। चले चल ये ठीक है। शाबाश शाबाश। अब ये और नहीं नहीं और तेज नहीं, गिर पड़ेगी ना। तूने दांत ना निकाल। शाबाश शाबाश। देख बाल कैसे खुले रखती है, सत्यानाश हो जाए, जुए पड़ जाने तुझे। बस जी बस। नहीं नहीं बेबे बस जी, एक दफा जोर से बस बस कह दिया। हां एक दफा जोर से ना, जब मना कर दिया तो मेरी आवाज सुन लिया कर, तू समझ गई? अच्छा पुत मेरे, बस कर जा बस कर जा, तेरे वीर भी आने वाले होंगे। वीर ना हुए जंजीर हुए। ओए रांगल जरा त्रिखा है, वो तो मेरे वैसे ही शाम आने वाली है। शाम आ रही की क्यामत। और ये बाबले तुम मुझे हर वक्त शाम से क्यों डराते रहते हो? हां बताती हूं मेरे बच्चे, मैं बताती हूं। जो तेरी गिट भर की जुबान है ना, ये मैंने निकाल के तो कहीं फेंक देनी है, समझी तू? और वैसे भी मेरी बात सुन, जिस लड़की में शर्म हया ना हो ना, वो माई मुंडा कहलाती है, समझी तू? हद हो गई, ये तू किधर पहुंच गई माई मुंडा। भाई इसने आटा गूंदना है, बर्तन मांजने हैं, आटा गूंद के इसने रोटी पकानी है, और क्या क्या काम करने हैं, तो खाम खाना बीच में बोला कर। सीधी तरह बोल के इसको जाके कर डांटना है। वो डांटना मेरे सामने या दुल्हे काठे के सामने? हाँ बेबे अब आगे बोल। हाय हाय, अल्लाह बख्शे तेरे नाने को। सारे गांव के लोग कहते थे कि मोती जैसा जवान पूरे पिंड में नहीं है। हाँ हाँ समझ गई, तेरा अब्बा जो हुआ है निकर्मन, ढाई मन का गुट्ठा उठा के उसने सबको नीचा दिखा दिया था, भी नहीं पकड़ी तो रंजन का अंगूठा ही तोड़ दिया, और फिर एक मर्तबा गांव में डाका पड़ा, उन्होंने सारे पिंड के माल डंगर खोल लिए, सारे लोग डर के मारे अपने अपने घरों में दुबक गए, पर मोती अकेला छवि लेके चीते की तरह चपटा। और अब आगे भी तो बोल। कल्लम कल्ला छवि लेके चीते की तरह गया, और चोरों के सरदारों की जितने भी थे आंद्रे निकाल ली, खुद भी जख्मी हुआ मगर उन्हें भगा दिया। पिंड सारे ने तो मुरीद होना ही था ना। अम्मा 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 है वो शाबी कमोरती नूरा सब एक एक करके आ गई हैं, मैं चली ना जाऊं? ना तू क्या शय है कुड़िए, हैं? मैं तुझे तेरे नाने के किस्से सुना रही हूँ और तू मत सुन तो लिए हैं, बाकी फिर जाऊं? जा ओहो दोरी बुक्कल मार के जा।
ठीक सर बेटा आप ठीक देखो ठीक तरह इधर से ये बाल अंदर कर अब ठीक है जा जल्दी आ जाना शाबी कड़ा भी शाबी कड़ा भी जल्दी आ चल जल्दी आना वहां पे इंतजार करी सभी मुश्तंडा शोदा है कौन तू है कौन है वो सामने दीदे फटरा जनौर के वो अरे वो तो मेरा फुफेर है सामल फुफेर है या मसेर है पर ये इधर क्या कर रहा है अरे ये छोड़ ना आ गया होगा मैं पूछती हूँ इधर इसकी बेबे पराठे पका रही है जो ये राल टपका तक ही जा रहा है तोबा तोबा इतना गुस्सा मैं सदके में वारी क्या सदके वारी लगी हुई है अगर तेरा या मेरा वीर देख लेना तो ढकरे कर दे इसके भी और हमारे भी चल जाना बड़ा ही शोदा है बिल्कुल कुड़ियों जैसा कुड़ियों जैसा छप्पर से नहा कर आए पहले तू कहे तो शायद नहा भी आए मिलाऊंगी तुझे ख्वाम खा बड़ा है रांझा महिवाल रांझा है ना महिवाल पर पुन्नू तो है थल्लों से आया है क्यों आया था यहाँ फुफी ने भेजा तुझे बुलाने के लिए दो मिनट में कलेजा उलट गया तेरी फुफी का वो मासी जी ना आई तुझे देखने के लिए दफा दूर रोज आ जाती है देखने लस्सी का कुछ उसके सर पे राउंड डेल दूं तो शहाब खातून ना कहना हुनाफ खातून कहना ये मुंडा कौन है शाबी के साथ पता नहीं शाबी का फपेरा भाई है थलों से आया है अच्छा पराना है घर कब चलना है थोड़ी देर में आऊंगी क्यों काम था तुझसे जरूरी पहले बता कहीं बली ने दौड़ तो नहीं जीत ली तू शेरनी का भाई हूँ हार सकता हूँ भला अब बली है ही कर्मा वाली वो माखो और बिल्ला कहाँ हैं? चौपाल पर गए हैं। तू घर पहुंच मैं उनको लेकर आता हूँ। ठीक है। डरा के रख दिया क्या हो गया डुलटू नहीं कह रहे पर हटना सुन तो सही मुझे एक बात बता ना पहले ऐसी शरारत ना किया कर अच्छा मुझे एक बात तो बता क्या तू मेरी उम्र में कितनी खूबसूरत थी मैं बताऊं आराम से मौज हो गया बैठा रहे मैं बताऊं आप तो तेरी तो मत कर ऐसी बात ना तो नहीं लगता फिर से जवान हो गई है मैंने कहा था ना तुझसे यही टक्कर लेगी इधरा इधरा मेरा बेटा मेरी रानी मेरी पावन वारी ए, तुझे क्या चाहिए मुझे बता मैं जीना नहीं मुझे बता क्या चाहिए बाबला मुझे डंडियां चाहिए
और वो भी सोने की। ले, वो भी सोने की, क्या करनी है, किसी की शादी हो रही है? देखो ना बेबे, मेरे पास ना झुमके, ना चूड़ियाँ और ना ही गुलूबंद। अच्छा ना, ना ये मुझे बता कि क्या तेरे बाप के घर में हूं बरसने लगा है? बता मुझे। श्याण पुना उतर आया इसके अंदर, समझ समझ इधर। बुत मेरा, मैं ला दूंगा तुझे, मैं जीना जे ला दूंगा तुझे, मैं नैन सुख जा रहा हूँ, लार भी चला जाऊंगा। सलाम अलैकुम अब्बा। वालेकुम सलाम। ये बांदरी घर पहुंच गई है। बांदरी के भी तू इतना सोना है ना कि मैं तुझे बंदर भी नहीं कह सकती। गरम गरम है और सिर्फ तेरे लिए। मेरे लिए? हाँ। हाय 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 जिंदा रहे, ऐ जरा त्रिखा बहन के साथ बड़ा प्यार करता है, जिंदा रहे, ऐ ना जाए ना। अच्छा ये बता, रंगली के लाया क्या है? जलेब। सारे उसके लिए लाया? नहीं, आधे शाबी के हैं। ये शाबी बीच में कहाँ से आ जाती है? ये देख, चूड़ियां भी हैं, ये मत मार देना। क्यों लाए हो? अरे उस तो लाता हूँ। बर्फी गन्ने नुगदी अंदर से और ये चूड़ियां। बाबला मैं बच्ची थोड़ी हूँ अब। ले, बच्ची ही तो है। ए पुत मेरा, सियाणी बियाणी हो गई है, जेवर को औरत आवाज़ समझती है, समझे? बेबे मेरी ना शाबी के साथ शर्त लगी थी कि पहले कौन मीठा खिला दे। अच्छा पहले तू इधर खा ले, बाकी ले जा। नहीं मैं उसके साथ खा लूँ। अच्छा ठीक है, फिर ऐसा करके ये सतरंगा दुपट्टा उतार ले, नजर लग जाती है मेरी जान। जो अच्छा अल्लाह जिंदगी दे। बुक्कल मार। ठीक है मैं जा रही हूँ। बुक्कल मार के जा। सते खैरा। सुनो, ये घर में होती तो घर जो है ना उजला उजला लगता है ना। पर मैं तो इसके रूप से सेम ही सी रहती हूँ। कितनी बेफिक्र है ये लड़की। है दे, यही खेलने घूमन के दिन है। अरे तू सुना काका, क्या है? दूसरे छांटे में ही बल्ली हवा हो गई मिर्जे की बक्की बनकर। त्यारा कौन? वही जो रोज हारता है, नूरा थोबा। अब्बा उसकी मत गिट्टे में है, रोज आ जाता घोड़ी को खरखरा करके। 5 ऊपर 50 हार गया। अच्छा तो तभी जलेबो जलेब हो रहा था है? और वो भी लाया तो सारे बहन के लिए। उसी के लिए तो जीता। भाई शाबा भाई, वाह कमाल हो गया के, यानी जीत और याती एक मिक कर जिंदा रहे। और सुनो है काको, बच्चों मेरे, मैं जा रहा हूँ पटवारी के पास, 7-8 दिन मुझे लग जाएंगे। जाने से पहले पीर साईं के दरबार में हाजिरी भी देनी है ना। 7 दिन ज्यादा नहीं अब्बा। एक कुंगरू मेरी बात सुन, और तुझे क्या पता पटवार खाना क्या होता है, और फिर मुरब्बों का इंतकाल, और 7-8 दिन तो पुत मेरे कुछ भी नहीं होते। अच्छा मैं अब चला हूं, ये पीछे से आवाज कोई ना मारे, पीछे से आवाज मारी थी तो कोड़ी नया में जा पड़ी थी। वाले को? मैं क्या? तो कुछ नहीं क्या। शबकड़ा भी, शबकड़ा भी, शुक्र है तू आ गई, आंखें पत्थर हो गई थी तेरे इंतजार में। झूठ ना बोल, तेरा दिल तो पत्थर हो सकता है, आंखें नहीं। मेरे बगैर दिल नहीं लगा ना। हाय दिलों के भेद तू क्या जाने भेड़िए। वाकई दिलों के भेद तो रब ही जानता है। ये लाई क्या है? वो रंगल है ना, अपना रंगल, वो घोड़ी की दौड़ में जीत के आया है।
वो मेरे लिए लाया था और मैं तेरे लिए. सिर्फ मेरे लिए? और है कौन मेरा? अच्छे वक्त पे आई हो. सामल थलों को जा रहा था. जा रहा है? क्यों जा रहा है? जाता तो जाए, तुम मुझे क्यों बताती हो? जाते जाते मेरे प्यारे से भाई मुंह तो मीठा करता जा. दाना पानी पूरा हो गया अब यहाँ का. बकवास बंद कर. हाँ, लस्सी लाऊं तेरे लिए? नहीं, मुझे प्यास नहीं है. तुझे प्यास क्यों होगी? पानी की कदर मुर्गा भी जाने या मछली. हाँ, या फिर वो जो थलों में रहता है. कब आएगा तू? या किस्मत या नसीब. अच्छा, मैं शाम को आऊंगी. ओहो, दो घड़ी तो बैठ, जरूरी बात करनी है तुझसे. और रुक जाना फिर कभी. क्या बात है, रंगल की जीत में भी खुश नहीं है तू? पता नहीं, मेरा जी अच्छा नहीं है. अंदर अंदर जैसे रेस सी उड़ रही है. हाय रब्बा, हनी जैसी कुड़ी को क्या हो गया है? पता नहीं शाबी, आंखों के आगे हनेरा सा छा जाता है कड़ी मुड़ी. मुझे जाने दे, फिर आ जाऊंगी. दीवे की लाट जैसी आंखों में अंधेरा कैसे आ सकता है? फिर लगा ना बुड़बुड़ करने दीवे की लाट में. बेबे, क्या बात है? पता नहीं बेबे, तबीयत ठीक नहीं है मेरी. क्या हुआ है? कानों में घुमर घुमर सी हो रही है. दस दफा मना किया तो मां चौक नहीं, ना किया कर ना किया कर, फिर बुला के ले जाती है शादी. मुझे नहीं अच्छी लगती है तेरी सहेली. इधर आ, दिखा मुझे आके. उठा ना अब, तुम्हार होके आ जाती है. फिर तिरा कर उसके साथ मत जाया कर ऐसे सहेलियों के साथ. हाय हाय, मुझे तो लगता ताप चढ़ गया मेरी तेरी को. हैं, मना किया ना कितने दफा, देख नजर लग जाती. चार दिन में, चार दिन भांडे क्यों? वो सारा घर मुंदे मुंह आन गिरा. लात तो पे वो तुमसे इसकी देखभाल नहीं हो सकी. ताप शाप तो खुदा की तरफ से होता है अब्बा. तो खुदा ने क्या इलाज के लिए मना किया है? अब्बा, हकीम सरदार उस दिन उच्चे पिंड चला गया था, हम क्या करते? एक रात और दो दिन गुजारे उसने वहां. अरे तो क्या उच्चा पिंड विलायत में था? तुम लोग जा सकते थे, ये जा सकती थी वो तेरी कोड़ी पे बैठ के. लेकिन ये जाती क्यों थी? मुझे नसीब और जली को कोसती जाना, मैंने तो अब दवा शुरू करा दी थी. जंगल बेले में कूदने फांदने भागने दौड़ने से मना किया था मैंने 100 मरतबा, मगर अब्बा ये सब तेरी ढील है, सब तेरी ढील है. अच्छा, ये सब कुछ अब मेरे पे डाल दो है. ओए, हत्ता मार कर ये जड़ी तबीर है तेरी, इस जमीन पे फेंक दूंगा. सुगर बना जाने दे अब, बस कर. मोर क्या है, सातवें दिन उतर जाएगा. पर आज तो आठवां दिन है. फिर समझ लो 13वें दिन उतर जाएगा, नहीं तो 21वें दिन तो उतर ही जाएगा. 21वें दिन? अरे हद हो गई, 21वें दिन बचेगा क्या? हटिया की मालिश करके मुश्के ना कस दो इसकी. अरे तू तुरंत ढाल से हकीम के पास लेकर चले. अब्बा रहने दे, मैं हकीकत करके दवा बदला लाता हूँ. मन मन की गालियां सुनेगा उससे, जानता नहीं सरदार हकीम को. चलो आगे जाके सब चलो, मंजी का बंदोबस्त कर, चले निकल बाहर. इतना उठो उठो, तू भी उठ उठ बच्चे मेरे, उठ शाबा शाबा मेरा बच्चा. हकीम जी, साल भर के अनाज की कीमत क्या होगी? असल कीमत तो यह है कि मैं खुद आपकी दलील पर छोड़कर जाऊंगा. बस इसे अच्छा कर दो, आराम से बैठ. शोका छिछोरा लालच,
लालच दे रहा है और हकीम सरदार मोहम्मद को लालच दे रहा है। देखिए हकीम साहब, नहीं कि नहीं, ऐसी नाबुकवी की बातें करता है जी बच्चा है, समझता है जैसे बाजार में बिकता है शिफा। शिफा अनाज में तुलती तो ये मुरब्बों के मालिक ये दुनिया छोड़ के चले जाते। अम्मा, बाबला, बेबे, माँ सद के थी, क्या है, क्या बात? अम्मा ये चिकी क्यों चल रही है? ये घुमर घुमर ने मेरे कान खा लिए अम्मा। चूं चुकी है, खा खोल रानी है, मेरी बच्ची। आज कोई बारात आ रही है जो चिकी चलाती जा रही हो। चलाती जाओ। वगैरह बंद कर दो ये चिकियाँ। अम्मा मेरे कान बंद कर दो ये चिकी अम्मा। कहाँ चल रही चकियां? तेरे नसीबों में तुमने इसे जरूर कुछ खाने को दिया, सब सुन गया है। अब बोलते क्यों नहीं हो? खिचड़ी पोरा को। अरे जहर की चुटकी खाओ, तेरा सत्यानाश, तूने जहर दे दिया इसे। मेरी बच्ची जहर दे दिया। अब जा कहीं से कफन का कपड़ा भी निकाल ले। हथौड़ी जी, हद हो गए तो हो जाए, मैं इसका इलाज नहीं करूंगा। हकीम साहब, मुझे क्या पता था मोल कैसा होता है। अंतरियां हलवा हो रही थी और तूने खिला दी खिचड़ी, जाहिल। हकीम जी, साल भर का अनाज कब्रिस्तान ले जा, सुना? अगर इसे कुछ हो गया ना तो मैं तेरे सौ पी जाऊंगा। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हकीम जी, ये बड़ी जिद कर रही थी। बेबे, तू बालड़ी थी क्या? अम्मा, मैं जिद करती थी? हाँ, मैं जिद करती थी। मैं जिद करती हूँ। रंगली, थोड़ी सी और ला देना खिचड़ी, थोड़ी देर। अच्छा, तू जिद करती थी, चलो फिर खैर है। चलो चलो फिर खैर है। अबे बिल्कुल चिट्टे अनपढ़ हो, बिल्कुल कोरे। अबे तेरे हाथ क्यों ना कांप गए ये जहर खिलाते हुए? मैं आपके नाम मकान, जमीनें, सब कुछ करा दूंगा, पक्की रजिस्ट्री करा दूंगा। मैं जबान का नहीं फिरने वाला, लेकिन रसूल का ऊपर हाथ जोड़, उधर पक्की रजिस्ट्री का पुत्र। अबे पक्की रजिस्ट्री करा के तो खुद भूखों मरेगा ना, खुद बहकर मुझे क्यों भटकाते हो? जिस दिन लालच में आया उसी दिन ये दवा की तासीर बिल्कुल जाती रहेगी। अब बकल बूत मेरा है, पागलों जैसी हरकतें ना कर। अगर इसे कुछ हो गया ना तो मैं अपना निशान मिटा दूंगा। ओए अब्दुल्ला, अरे यार तू रोता भी, चल पागल खाना। देख सुन, बेटियों की लोग छतें तो नहीं डाल लेते ना? देख हर कोई जल्दी से डोली में उतार चलता करता है, और शादी भी तो मौत होती है बेटी की। हाथ हो गई थी शुक्र कर, हाथ नहीं हो गई। और सच तो ये चौधरी के रब ने मौत के मुंह से निकाला। हाँ, ये तो है। हाँ सच्ची पूछो तो खैर मेर तो पहले भी थी, अब भी है। हाँ भाई, प्यार इतना गूढ़ा हो तो बंदे की मत तो मारी जाती है ना। भाई दुल्ले,
रंगली से कहो यार कि घोड़ा जरा संभाल के दौड़ाया करे। एक नंबर बात की है चोई जी, हमने तो जब भी देखा ना इसको सर पर दौड़ाते ही देखा है। कल मुझे पता क्या कह रहा था, अरे मेरे बदन में पुराई की रूह है। हेलो पुली बात महंगी जो हुई अकबर, सात भाइयों की एक बहन, कोई मजाक है? चौधरी बंदा भी मजबूरी है, ये प्यार भी तो रब इंसान के अंदर डालता है ना। चाची जी, ये क्या है? जी पकड़ो पियो, पहले दूध दे। अल्लाह ने खैर की है तो तुम्हें दूध पिए बगैर तो नहीं ना जाने दूंगी। हर नमाज के बाद अल्लाह से खैर मांगती थी तेरी। लगता है बोल रही, इस तरह दूध गिरना बुरी बात होती है। एक तो तुम्हारे कह को फिर समझ आती मुझे। लाओ भाई लाओ भाई लाओ, शाबा भाई शाबा, पान कट लाया 200 रुपए की, बच्चों में बांटने के लिए। चाचा ठहर जाओ ठहर जाओ, ये इतनी सस्ती नहीं कि तुम्हें रुपये रुपये दे के टाल दूं। तो पंजाब में जा दे देना चाचा। तुम इसकी सखी हो, तुम लोगों के लिए सोचना पड़ेगा। सोचना पड़ेगा तो क्या जमीन लगा देगा इनके नाम? ओह जी, अकीम का काम हो गया? हाँ हो गया, कब का, 2 सूट मन दाने, 10 सिर गुड़ और 101 रुपया, और क्या देना। और शुक्र है परवरदिगार का, बुराई की सेहत ने कम से कम तुझे तो सियाणी म्याणी बना दिया। क्या बोल रहे हो तुम, पहले मैं पागल थी, बेवकूफ थी। भाई तुम्हारे लिए दुपट्टे थे शाला, और मुझे बाबला। ओए पुत मेरे, तू जो जी में आता मांग ले, क्या मांग बता दूं? ओए ओए रानी जल्दी से मांग ले, कहीं नेक खातून बीच में ना आ जाए। वादे से फिरोगे तो नहीं? नहीं। सोच ले। चल सोच लिया तो फिर सोच ले। हाँ सोच लिया थी तो मुझे मुझे एक पराठा पकवा दे। मैं समझी अम्बू का बांग नाम करवाएगी। मेरा ख्याल था सदा बाबुल के साथ रहने का वादा लेगी। ये तो बड़ा मुश्किल में डाल दिया थी तूने। अब वादे से फिरने ना दूंगी बाबला। ना ना वादे से नहीं फिरता मैं, नेक खातून पका देगी ना। हाँ, अब हर्ज क्या है, क्यों नहीं पका? शक्कर का बोड़मा भी। बस बस आगे बड़ा तीर मार लिया तूने, सुबह बोड़मा शाम बोड़मा, जा इसकी जा फरमाइश पूरी कर दे, मैं अपनी तीरानी को अपने हाथों से पराठे खिलाऊंगा। बिस्मिल्लाह अभी पकाती हूं। और चाचा हमारे दुपट्टे और शाले? ओए ओए इसको पराठा तो खिला लूं फिर शहर जाऊंगा, आगे समझ लो। अच्छा भाई हम चलते हैं। हां अच्छा, शाबाश शाबाश बच्चों शाबाश। सलाम चाची। सलाम चाची। राम चाची। सलाम चाची। वालेकुम सलाम। वालेकुम सलाम। राम से राम, ठंडा करके गरम, हाथ भी नहीं जल रहा तुम्हारा है? आहिस्ता आहिस्ता आहिस्ता, थोड़ी थोड़ी फुटकी, राम राम से। हाँ ये क्या, ये क्या, क्या है? ओ कीम जी कोई चीज नहीं जी, बस ऐसी ये जिद कर रही थी तो मैंने इससे कहा कि मां क्या मांगती है, इसने कहा पराठा, वो इतनी सी बात है जी। इतनी सी बात है ये, इतनी सी? ओ जी बस इधर ला, इधर ला। अजीज तरीन रिश्ते को खुद तोड़ने की कोशिश कर रहे हो हकीम जी, अब तो खैर खरीत है, अब तो अरे यार चिट्टी अनपढ़, अल्लाह मियां ये चिट्टी अनपढ़ पैदा कर दिए है तो इनके भेजे में एक एक पुड़िया अकल भी डाल देता, क्या कमी थी तेरे खजाने में। शुक्र है अल्लाह का कि वक्त पे फरिश्ता भेजी है जी।
अब कायदा है, कायदा के जिद पड़ गई थी। कायदा तू भी कायदा वाकई जिद कर रही थी। अरे चुप कर ना समझ औरत। अब तुझे ये संख्या खाने को बोले तो तू इसे संख्या खिला देगी? बता बता। अबे जाहिलो बेवकूफो, मोहरके का इलाज तो उतरने के बाद शुरू होता है। अब मैं तुम लोगों को कैसे कैसे समझाऊं? कीम जी पोरक भी नहीं देनी, रोटी के बराबर भी नहीं देनी है। हाय हाय मियां जी, मैं तो भूखी मर जाऊंगी। ना मेरा पुत्र, तुझे तो साबूदाना देंगे, दूध देंगे, अनार का पानी देंगे, गन्ने का रस दे, सब कुछ देंगे। चलो जी, और एक में सबर करें। और नहीं, आपके लिए सबर करेंगे। ले पी ले, भूखी मर जाऊं? मरे तेरे दुश्मन, जुबान को लगाम दिया कर। सच्ची कहती हूँ, तेरे इन परहेजों में ना जीऊंगी मैं। बुरी बुरी बातें ना किया कर। जा अंदर जाके शीशा देख, देख अपनी शक्ल, दूध में सिंदूर मिला हुआ है कि नहीं मिला हुआ। पी ले। नहीं माँ। बोले बोले, वो बड़ी ठंड है भाई। आए पुत्र, आए दवाइयां सामने। ना दवाइयां खाऊंगी ना परहेज करूंगी, वापस दे के आइए पटारा। ए पुत मेरे बच्चे, देख शहद शीर मीठा ताकत का है, एक चमची सुबह एक चमची शाम, और दो बोतलें शरबत की इसमें मिठी गुलाबी रंग। बाबला बाबला, मेरा दिल करेले गोश खाने को चाहता है। करारे और मिर्चों वाले। करारे मिर्चों वाले क्या कतलम में बना रही हो? हाय कब दुनिशा का मेला लगे, कब कतलम में तले और कब कार में बना देंगे तुम्हें सब कुछ, घर बना देंगे। ठहर इधर ही ठहर, आंखें बंद बंद करना भी आंखें, एक सेकंड, आंखें नहीं खोलनी। स्वाद आया ना बीमारी से उठने का, शहजादी लग रही हूँ। कितनी सोनी है, बिल्कुल रत वर्गी। भाई ये देख, तूने एक ही कहा था ना है? मैं तर्जन लाया तर्जन, और साथ ये डंडियां भी पहनेगी ना, बहुत अच्छी लगेंगी। हाँ तो ये सोनी पर चादी चांदी तो नहीं पड़ेगी। अब्बा कुड़ी चिड़िया ना सोनी लगेगी चांदी में। सोनी लगेगी चांदी में, किसने क्या पहनना है, एक दफा पहनना है दूसरी दफा सखियों में लुटा देने। ना बेबे ना, वीरम की चीजें कोई लुटाता है? अरे काका तो भी आज तुमने निकालना निकाल तो भी। बुझ लेना तो 100 रुपया साथ। सूट गुलबन ना, मिठाई थार मान थार। चल बता ना आप जल्दी, खोल के देख। मैंने एक मुरब्बा ब्राई के नाम कर दिया। पर तेरे पास तो दो ही मुरब्बे थे, तू कंगाल हो जाएगा बेटा। बेबे जितना जोरावर प्यार होगा उतना ही जोरावर लश्कारा होगा।
मुझे यही अच्छा लगा। और सुनो फिर, मैंने ये जमीन तुम तीनों के नाम इसलिए नहीं की थी कि तुम इसका दाना दाना कर दो। अब्बा, मेरा अपना हिस्सा है, सिर्फ मेरा अपना। रानी है मेरी बहन। रानी है, अरे है तो पराई। याद दिलाकर नडाल कर दिया, पता नहीं किसने बनाया ये खेत। कौन सा? मांस को नाखूनों से जुदा करने का। मैं अपनी बहन को नहीं जाने दूंगा। अरे पुत मेरा, ये ना हुआ है ना होगा। पीर फकीर वली सूफी, हालांकि पैगंबरों का भी रिश्ता बहुत अजीज था। तुम लोग कौन होते हो नई नई बातें करने वाले? ये पकड़ अपनी मुरब्बी। अब्बा, तू कैसा अब्बा है? पल भर के लिए भी खुश नहीं होने देता। जिद करेगा ना तो दोनों मुरब्बे हकीम के नाम कर दूंगा। जाने दे पुत्र, जाने दे, कोई बात नहीं। ले दूध पी, बहन की सेहत याबी की खुशी में दूध नहीं पिया। ले पी, शावा मेरा बच्चा। ओफो, तू खा मखा नाट जाया कर, कोई बात नहीं, जरा तरीका है। मैं रहा हूं ये है तरीका है या बात होगी? अच्छी बात करती तू। ओ छोड़ दे छोड़ दे, मेरा पुत्र तो ऐसा सिक्का है जो एक तरफ से तांबे का और दूसरी तरफ से मोम का बना हुआ है। बस कर, रहने दे। मन्नत मानी थी देग और चादर चढ़ाने की। अच्छा, पूरी की पुत्र? पूछ उससे। अम्मा जी, पहले हजरत जी के मजार पे चावल बांट कर चादर चढ़ाई, तो फिर हिस्ट्री कराई हमने। मैं तो समझता था कि मैं कुलभूत हूं, पराई रूह है, पर बाजी ले गया तू। अम्मा, बिराई!